भिडियो लाइक करूँ सांग सहित भिडियो को बहु मात्रा शेयर करूँ और आपड़ जब आम चैनल पर नुआ प्रथम थर आम चैनल को देखुवे ताले ही आम चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन को दबाई और नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ जहाद्वारा जब भी जेकोसी लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना आपण मैंने आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम देखिपारे। तेज चलते डेरी नक वर्तमान खबर उपर नजर पकाइबा। संपर्कित खबर को आज घूर्णिबलय आसंता काली लघुचाप 2 रे यह अवपातर रूप नेबार संभावना रही। आज एक घूर्णिबलय उत्तर अंडमान सागर अंचल को प्रवेश करिबार संभावना रही। यार प्रभाव रे केंद्रीय बंगोपसागर अंचल रे आसंता काली एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेबो। यह क्रमे पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी पश्चिम केंद्रीय पार्श्ववर्ती उत्तर पश्चिम बंगोपसागर अंचल रे आहुरी घनीभूत होई अवपातर रूप नेबार संभावना रही। यह परवर्ती समय पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी दक्षिण ओडिशा उत्तर आंध्र प्रदेश को 3 तारिख में अतिक्रम करिबार संभावना रही। 2 तारिख में यह अवपातर रूप नेबार संभावना रही। आज जितेबाला घूर्णिबलय उत्तर अंडमान सागर अंचल को प्रवेश करिबो यार प्रभाव रे केंद्रीय बंगोपसागर अंचल रे आसंता काली एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेबो। यह परवर्ती समय पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी पश्चिम केंद्रीय पार्श्ववर्ती अंचल उत्तर पश्चिम बंगोपसागर अंचल रे आहुरी घनीभूत